भैया 250 ग्राम उधार बिरयानी खानी थी इनकी। लाओ आधार कार्ड दो। अच्छा आधार कार्ड मांग रहे हैं। दे दो दे दो। लो जी। अंगूठा दिखाओ। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। चलो जाओ बैठ जाओ। दे दो इनको बिरयानी। ये लो भैया खाओ। भैया ये क्या करा था उन्होंने, भाई साहब ने आधार कार्ड लेके? तुम्हारी ये 250 ग्राम बिरयानी भैया ने फाइनेंस कर दी है। अब हर हफ्ते तुम्हारे अकाउंट से किस्त कटती रहेगी।